मिला रहमान रहीम नाज़रीन असां नाज़रीन इहे मिठियल जे सरकारी लाइन जहिड़ी जरवारे कोलो पाणी आ न आई विछी पई आई त कुझु लोकू कढण शुरू कर दे हालांकि चांस आहिनि की मिठा पाणी जी लाईन कॾहिं बि अटैच करूं हा चलो पई ए थई लेकिन एसा आहिस्ता हूंदो हिकु लोग लॻे पए शुरू थिए लाइन को कढाइण पए त नज़र आणी पियो खटी पई ये दो त्रै पाइप इतने कट छोड़े और नवी पाइपलाइन बिल्कुल जबरदस्त अच्छी पाइपलाइन है अजें तक इन्हें पानी भी कहने लोग ऐसा इतना भी शुरू से पन और बंदे बीच भी अक्सर लोग कड़ के अपने बोरों के उतें और अपने बोरों के उत्ते लाई पैन पाइप इत कड़ के सारे लोग सारे इलाके लोगों की बेहिसी है कि सरकारी चीज़ें को जरा क अपने बोरों के उत्ते और अपने घरों के उत्ते इस्तेमाल कराने पेचाने प असां अपील करे सघूं की خلاف ख़िलाफ़ु कानूनी कार्यवाई की थी वञे ठीकु है साईं शुक्रिया